वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल राज शर्मा व्लॉग्स में फिर से आप लोगों का स्वागत है गाइस। तो हाउ आर यू ऑल। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे गाइस, अपने अपने घरों में होंगे। जिस तरह से कोरोना काल में तो गाइस 2 साल से कोरोना ने तो क्या कहें गाइस, आप लोगों को पता है कितनी जान माल का बहुत ही नुकसान हुआ है। तो गाइस तो आज का जो वीडियो है मेरा, ये इंस्टाग्राम से मैंने लाइव वीडियो डाला था गाइस जीभी वाटरफॉल का। तो लंबा वीडियो नहीं, शॉर्ट वीडियो है, बट फिर भी मैं आपको वीडियो दिखाना चाहता हूँ। आपको जीबी वाटरफॉल का जो व्यू है दिखाना चाहता हूँ गाइस। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी ज़रूर करें गाइस। मेरे चैनल पे नए हो तो घंटी के बटन के साथ जो गाइस सब्सक्राइब बटन के साथ जो घंटी का आइकन है उससे भी एक बार ज़रूर प्रेस करना है और नोटिफिकेशन को ऑल सेट पे करना है, जिससे कि आपको मेरे आने वाले चैनल का गाइस नोटिफिकेशन आ जाएगा। वीडियो जो मेरे चैनल से जो भी वीडियो अपलोड होगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको आ जाएगा गाइस। तो काइंडली गाइस कीप लविंग कीप सपोर्टिंग। तो मिलते हैं वीडियो में गाइस जीबी वाटरफॉल जो